अस्सलामुअलैकुम। आज मैं ऑस्ट्रेलिया पहुंच गया और मैं यहां पहले विक्टोरिया स्टेट जो है उसमें मेलबर्न सिटी है, मेलबर्न को हमारी दुनिया का फेमस क्रिकेट ग्राउंड है यहां पर, और जहां पर दुनिया का पहला वनडे और पहला टेस्ट खेला गया है। आज हम वहां जाएंगे और आज हम देखेंगे हिस्ट्री को, और वही क्रिकेट ग्राउंड जहाँ पर इमरान खान ने 1992 में वर्ल्ड कप जीता है, वही ग्राउंड जहाँ पर इंडिया ने पाकिस्तान को हराया पिछले साल, और बहुत सारी चीज़ें हैं इस वाले वीडियो में आ जाएंगे। चलो हम आज जो मुझे लेके जा रहे हैं वो बहुत ही ओल्ड मेंबर है एमसीसी का, मेलबर्न क्रिकेट क्लब का। तकरीबन 40 साल से वो क्रिकेट क्लब का मेलबर्न क्रिकेट क्लब का मेंबर है, तो उनसे जान पहचान है। उन्होंने बोला कि हम आपको लेके जाएंगे। हमें जाना था बॉक्सिंग डे टेस्ट देखने के लिए, लेकिन टाइम मैच नहीं हुआ, डेट मैच नहीं हुआ, तो आज हम जा रहे हैं उनके साथ। उनका नाम है मिस्टर ली, वो हमें ज्वाइन करेंगे जल्दी से। मैं उनकी गाड़ी का वेट कर रहा हूँ। चलो देखते हैं एमसीजी, लेट अस वॉच द हिस्ट्री। सो मिस्टर ली, व्हाट आर द फैसिलिटीज यू अवेल इन एमसीसी? ऑल द फैसिलिटीज? यह यू गॉट लॉट्स ऑफ ब्यूटीफुल सीटिंग। द सीटिंग इज प्रोबब्ली द बेस्ट. Okay. At the MCG. All right. There's lots of cafes and bars. All right. It's very comfortable. Very comfortable place to watch the cricket. The best place, because you're right behind the wicket. Yes. Yeah. So how long it takes to become a member? 40 years. 40 years. By the time we are finished. Yeah. So when you took a membership, what was your age? 11. Oh, 11 years. I was 11, sorry, 11 when I was put down to become a member. Okay. But I didn't become a member until I was 50. 50? Let me think. I was 35. Okay. Sorry. So it only took me 25 years, but now the waiting list is 40 years. My God. So if you have to become a member, it takes 40 years of time. Yes. Oh, that's a great. But it's long for... So if you have a kid, so you have to book him right now. Yes. So that after 40 years, he get the membership at MCC. That's right. All right. That's very good. It's very exciting and it's very expensive, I think. That's why. It's very expensive. It's become, just recently, it has become very expensive. It's this year. Yes. 1 year membership is $850. My God. Yeah, it's crazy. It's $850 is per month? For 1 year. For 1 year. Yeah. Oh, okay. For 1 year. So but that's gone up. It's gone up a lot. Yeah. It used to be about $500. And now it's gone up. And now it's gone up. Yeah. Oh, that's a good thing. So you can have a good seating. You can have a dining as well over there. Oh yes. You can have the every match available for you. You can go to every match. Every match, including the football. Yeah. They play rugby in the MCG. Australian rules. The Australian rules of football. That's very nice. Yeah. And recently I was in Adelaide and there was a Sheffield Shield match on. So, and because I'm an MCC member, I could get into the members at the Adelaide cricket. Oh, right. And it would be the same if I went to Lords. Yeah. So in Lords you can get the free as well. I can get in. You'd have to book. Okay. But I can get into Lords. If they have enough. If I book early enough. Yeah. Achha. Yeah. So it's... So aap sun sakte ho ki ek member banne ke liye MCC mein kitna time lagta hai aur kitne paise aur kitni facilities hai aur kin kin world ke grounds mein aapko free entry hai aur aap aaram se kahin bhi access kar sakte ho. Inki 35 saal ki umar se inko mila hai, taki inko takriban 25 saal lag gaye wo MCC ka member banne ke liye. To lekin har ek jo facilities hai ye avail karte hai wahan par. ये जो एरिया है इसको साउथ यारा कहते हैं, यहाँ रिवर है, तो एमसीजी यहाँ से बहुत ही क्लोज है. हम पहुँच रहे हैं, कोशिश करें कि ट्रैफिक भी बहुत है. ओके
So this is the members gate of Melbourne. Ah, yeah, Melbourne Cricket Club. Yeah. Okay. So this is the main entrance from here. यहाँ हम पहुँच गए, गाड़ी को पार्क कर लिया. मिस्टर ली गाड़ी से बाहर आ रहा है और हम यहाँ से पैदल जाएंगे अंडरग्राउंड में. हम गाड़ी को पार्क करेंगे यहाँ और पैसे यहाँ डालना पड़ेगा. गाड़ी हमने वहाँ रख दी तो कोई सब लोग रूल फॉलो करते हैं तो रूल फॉलो करना ही पड़ेगा. आप कहीं पर गाड़ी ऐसी खड़ी नहीं रह सकते. यहाँ हम MCG के पास पहुँच गए और आगे स्ट्रीट जो देख रहे हैं ये मेलबर्न क्रिकेट क्लब है. स्पेशल लोगों के लिए फैसिलिटीज़ हैं. आप देख सकते हो इसके लाइट्स बहुत ही खूबसूरत है. एंट्रेंस इसका सो यहाँ से मैं और मिस्टर लीग एंट्री करेंगे मेलबर्न क्रिकेट क्लब के लिए. आप देख सकते हो इनका तो पास है. Just for if you have inquiries about membership. Okay. What are these shields? They are from the cricket? For district cricket, which is the Melbourne competition of cricket. Okay, Melbourne. It's the Melbourne Cricket Club. All right, okay. Plays. That's VCA, Champions Trophy. It's Victorian Cricket 1937 won by, Melbourne Cricket Club. Yeah. Oh, that's very they great. A very successful club. In cricket? Yeah. All right, Melbourne. That's right. यहाँ हम अंदर पहुँच गए और आप देख सकते हो मेलबर्न क्रिकेट क्लब. आप हिस्ट्री देख रहे हो. आप बहुत ही खूबसूरत चीज़ देख रहे हो. यहाँ पर सारे लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं. ये है मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड. मिस्टर लीग मेरे साथ पीछे हैं और दिखा रहे हैं. इनको परमिशन है कहीं भी जाने के लिए. अब देख सकते हो इसकी स्टैंडिंग जो स्ट्रक्चर है कितनी खूबसूरत से बनाया गया है. कितना अच्छी तरीके से बनाया. अभी यहाँ BBL हो रहा है तो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं यहाँ से. आप देखो स्टैंड्स. ये जो स्टैंड्स हैं ये मेलबर्न क्रिकेट क्लब हैं. आप देख सकते हो कितनी अच्छी जगह पर है. यहाँ से आप सीधा मैच को अच्छी तरह से देख सकते हो. और मिस्टर ली के लिए यही एरिया है जहाँ ये बैठते हैं जब ये मैच देखने के लिए आते हैं यहाँ पर. और बाकी जो सीटिंग अरेंजमेंट्स आप देख सकते हो कितने खूबसूरत हैं यहाँ पर. और ये वही ग्राउंड है जहाँ इमरान खान ने 1992 में वर्ल्ड कप फाइनल जीता था और पाकिस्तान को पहला वर्ल्ड कप मिला था. और ये वही है जहाँ रिसेंटली इंडिया ने पाकिस्तान को हरा दिया था T20s में आई थिंक. और अभी यहाँ BBL हो रहे हैं. और यहाँ मैं आया हूँ जो बॉक्सिंग डे टेस्ट था वो ख़त्म हो गया यहाँ पर. जो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है जो बहुत ही टाइट मैच था बिटवीन ऑस्ट्रेलिया एंड पाकिस्तान. तो मिस्टर लीग हाउ मच इट अकोमोडेट्स हाउ मेनी पीपल. आई थिंक इट्स 100,000 पीपल. आई थिंक इट्स 100,050 और समथिंग लाइक 100,050. द लास्ट टू ऑस्ट्रेलियन फुटबॉल लीग ग्रैंड फाइनल्स ओके हैव हैड ओवर 100,000 पीपल. ओह दैट्स ग्रेट. दैट्स अ गुड नंबर इन दैट केस. ये बिग स्क्रीन है एक और यहाँ मैं आपको दूसरी बिग स्क्रीन MCG की दिखाऊंगा. वो इस साइड में है जहाँ पर स्पेशल स्टैंड्स बने हुए. सीटिंग अरेंजमेंट यहाँ पर क्लास है. आप देख सकते हो इसकी जो लाइट्स है ना फ्लड लाइट्स बहुत ही शानदार है. बहुत ही खूबसूरत है. आप देख सकते हो कि कितनी खूबसूरती से बनाया गया है. और बहुत ही अच्छी ग्रास है इसकी. और ये जो पिच है सो सर कह रहे हैं कि जब यहाँ दूसरा गेम होता है तो ये जो पिच है यहाँ का MCG का ये रिमूव करते हैं पूरा. मशीन के जरिए पिच को ना लेके जाते हैं. प्योरा मिट्टी विट्टी सब कुछ एक मशीन है जो उसको कवर करके ना पूरे दूसरी जगह पर ले जाते हैं. तो वो देखो कितनी खूबसूरती और कितना वो स्टैंडर्ड को मेंटेन करते हैं कि पिच ही को वो लेके चले जाते हैं जहाँ से जहाँ टर्फ हैं जहाँ के मेन विकेट्स हैं उसको दूसरी साइड से उठा के दूसरी साइड में ले जाते हैं यहाँ पर. ये जो एरिया है ये एडवर्टीजमेंट लाइट्स हैं यहाँ पर. और जैसे आप देख रहे हो कि फ्लैश हो रहे हैं. बाकी ये जो मेलबर्न के ये बोल रहे हैं कि दो टीम्स हैं. हाँ दो टीम्स हैं एक रेनेगेड्स एंड स्टार्स हैं. तो वही दो उनमें से एक प्रैक्टिस कर रही है यहाँ पर. तो आप देख सकते हो कि कितना मेहनत करना पड़ता है क्रिकेट खेलने के लिए. और ये खूबसूरती है MCG की. ये यहाँ हर एक आ नहीं सकता. हर एक को टाइम नहीं मिल सकता. हर एक को ये
अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, और वही इसीलिए मैं इसका वीडियो बना रहा हूँ ताकि एक मेमोरी रहे जिंदगी भर के लिए, क्योंकि ये वही ग्राउंड है जहाँ दुनिया का पहला टेस्ट मैच खेला गया, ये वही ग्राउंड है जहाँ दुनिया का पहला ऑफिशियल वनडे इंटरनेशनल खेला गया, तो इसीलिए लोग यहाँ टूर के लिए आते हैं और यहाँ इसको इस खूबसूरती का एंजॉय करते हैं यहाँ पर। यहाँ मैं चल रहा हूँ वाले, ये जो सीट्स है यहाँ पर लोग नॉर्मली बैठते हैं, जो नॉर्मल लोगों के लिए हैं, और ऊपर जो स्टैंड है ये सारे वीआईपीज के लिए हैं। बाकी पीछे आप देख सकते हो खूबसूरती स्टैंड्स का और ग्राउंड का, यह मैं दिखा रहा हूँ आपको एमसीजी से, और मेलबर्न क्रिकेट क्लब इसको 180 के ऊपर साल हो गए, 1838 में ये ग्राउंड स्टार्ट हो चुका था, तो उसके बाद यहाँ दुनिया का पहला टेस्ट, दुनिया का पहला वनडे यहीं खेला गया। और मेरे जो यहाँ साथी है, जो सीनियर हैं, ये एम्पायर भी है फुटबॉल के लिए और क्रिकेट का भी बहुत बड़े शौकीन है। ये कहते थे, अभी मुझे कह रहे थे कि मेरे अंकल ने जब मैं 11 साल का था तब इसकी मेंबरशिप के लिए फॉर्म डाला था, फिर ये जब 35 साल के हो गए फिर इसका मेंबरशिप यहाँ मिल गया। आप देख सकते हो यहाँ इनको कोई रोक नहीं सकता है, ये कहीं पर भी चले जा सकते हैं, और इनको फुटबॉल और क्रिकेट से बहुत शौक है। इनको बहुत ख्वाहिश थी कि मैं यहाँ बॉक्सिंग डे का टेस्ट देखूं, लेकिन हमने बहुत कोशिश की टाइम को मैच करने के लिए, ये कहीं पर थे, मैं कहीं पर था, और हमारा दूसरे भी बंदे हैं जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, वो भी कोशिश कर रहे थे कि मैं बॉक्सिंग डे यहाँ आ जाऊँ, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का एटलीस्ट मैच देखूँ। इन्होंने बहुत कोशिश की उसके लिए, लेकिन हुआ नहीं, मेरे पास भी इतना टाइम नहीं था कि मैं आ जाऊँ, तो इसलिए वो मिस हो गया। लेकिन बाकी ये जो है ये हिस्ट्री है, ये वंस इन अ लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है, आप यहाँ मैच देखो, आप यहाँ आ जाओ। यहाँ फिर पाकिस्तान ने यहाँ जीता, इमरान खान ने यहाँ वर्ल्ड कप लिया पाकिस्तान के लिए, तो बहुत ही एक्साइटिंग और बहुत ही हिस्टोरिक है ये चीज़, तो बहुत ही खुशी है यहाँ हम आए हैं। आप देख सकते हो शेन वॉन के लिए यहाँ पर पीछे स्टैंड बनाया गया है, शेन वॉन स्टैंड, और बहुत सारे चीज़ें हैं जो यहाँ पर कुछ डिफरेंट है, कुछ अलग है, कुछ खूबसूरती अलग है यहाँ पर। सो यहाँ से नीचे हम देख सकते हो कि वहाँ से प्लेयर्स बाहर आ रहे हैं, अंदर आ रहे हैं, तो पेवेलियन यहाँ से है, तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ स्टार्स जो क्रिकेटर्स है वो यहाँ बैठते हैं यहाँ इसके नीचे। आज यहाँ शाम में जो मैच है वो है सिडनी सिक्सर्स एंड मेलबर्न स्टार्स, और उनकी टीम्स आप पीछे देख सकते हो प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो ये मुझे बताएंगे। और देखो खूबसूरत मंजर इस ग्राउंड का, दिल खुश हो जाता है यहाँ पर यार, ये अलग ही बात है यहाँ पर। बहुत सारे ग्राउंड्स पर मैं गया पूरी क्रिकेट में, न्यूजीलैंड में, इंडिया में, तो ये जो ग्राउंड है ना बहुत ही अलग है, बहुत ही अलग फीलिंग है। यहाँ आप देख सकते हैं जो ऑनररी क्रिकेट मेंबर्स हैं, रिसेंट जो है शेन वॉटसन है यहाँ पर, माइकल क्लार्क है, ब्रेड हॉग है, और यहाँ अगर स्टार्टिंग में देखो 2004 में एयन चैपल, ग्रेग चैपल, एलन बॉर्डर वो यहाँ पर है, दीज आर द इंटरनेशनल्स हैं, ओह यस, दीज कैन, ओह या ऑनररी वंस, ऑलराइट, शी इज द इंडियन वुमेन्स कैप्टन अंजुम चोपड़ा, एंड वी हैव सचिन तेंदुलकर, वी हैव डेनियल विटोरी, ओके, वी हैव इंजमामुल हक और ब्रायन लारा, दीज आर ऑल इंटरनेशनल, जहीर अब्बास, वसीम बारी, इमरान खान इज हियर, इमरान खान, फजल महमूद, जावेद मियांदाद, हनीफ महमूद, शैब मोहम्मद, these are the Kapil Dev is here, these can be honorary cricket members here, आप देख सकते हो कुमार संघ। ये जो यहाँ मेलबर्न फुटबॉल क्लब है, ये सर मुझे बोल रहे हैं कि ये ओल्डेस्ट टीम है दुनिया की फुटबॉल क्लब में देखा जाएगा, तो क्योंकि ये खुद फॉलो करते हैं इनका मिस्टर लीग, और ये ओल्डेस्ट टीम है क्योंकि यहाँ ये फुटबॉल भी खेलते हैं, ऑस्ट्रेलियन फुटबॉल, तो उसका सारा हिस्ट्री है जो पिछले 180 साल का है वो यहाँ पर है बना हुआ। अच्छा आप यहाँ देखो जो गोल्फ खेलते हैं उनको भी यहाँ मेंबरशिप दिया जाता है, स्पोर्ट्स फैटर्निटी को माना जाता है, तो बाकी जो स्पोर्ट्स हैं उनको भी यहाँ मेंबरशिप दिया जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पर ये
ये बॉल्स हैं, दीज आर द टेंस। अच्छा, ये जो है ये टेंस वालों को, जो जो भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है उनको यहाँ मेंबरशिप दिया जाता है, तो क्योंकि ये एक ही स्पोर्ट्स जो है यहाँ पर, इसको बहुत इज्जत है ऑस्ट्रेलिया में और ये इसको बहुत ही क्लोजली धर्म मानते हैं एक हिसाब से। सो हर जो स्पोर्ट्स हैं उसको यहाँ फैसिलिटीज़ मिलते हैं इस वाले ग्राउंड में। आप खुद ही देख सकते हो इसका स्ट्रक्चर, ये सीट्स के अंडर जो एरिया है हम वहाँ से चल रहे हैं। यहाँ से आप क्रिकेट की हिस्ट्री देख सकते हैं मेलबर्न क्रिकेट क्लब की, 1865 का वो बना हुआ है और उसके आगे आगे कैसे टीम मेलबर्न क्रिकेट क्लब बढ़ा गया देख सकते हो। इसके प्लेयर्स हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिल जाएगी। ओके, डीन जॉन्स यहाँ पर, हाँ यहाँ देखिए पता चलता है कि अगर ऑस्ट्रेलिया पूरे वर्ल्ड कप फाइनल जीतेगा ना वो भी काम है। देखो स्पोर्ट्स से कितना प्यार है इनका, ये पूरा एरिया जो है चाहे गोल्फ है फुटबॉल है क्रिकेट है उनके हिस्ट्री के यहाँ सारा कुछ है, वो कहीं और नहीं हो सकता है। जो पिछले 150-180 साल की तारीख में है वो यहाँ पर रिकॉर्डेड है, यहाँ म्यूजियम में, यहाँ ग्राउंड में। देखो ये बेसबॉल का है 1888, कितने पुराने हिस्ट्री रखी है उन्होंने इस चीज़ का। ये वॉल ऑफ एक्सलेंस है मेलबर्न क्रिकेट क्लब का, यहाँ पर पूरे प्लेयर्स और बाकी हॉकी बैडमिंटन टेनिस सब का यहाँ पर पिक्चर्स है। अब हम दूसरे वाले स्टैंड में ऊपर जाएंगे, देखेंगे ऊपर से कैसा लग रहा है। ये यहाँ मेंबर्स के लिए बहुत ही बड़ा बार इन्होंने रखा है, और लेकिन मैं आगे जा रहा हूँ वो जो बोर्ड है बड़ा वो देखने के लिए, क्योंकि मिस्टर लीग मुझे बोल रहे थे कि दिस इज़ द हाईएस्ट रिकॉर्ड ओवर हियर इन एमसीजी। आप देख सकते हो जो प्लेयर्स हैं इन्होंने यहाँ, सबसे बड़ा जो रिकॉर्ड यहाँ तक आज है वो ये है। सो मिस्टर लीग, विच ऑफ देम यू हैव वॉच्ड आउट ऑफ फोर? Cowper, right? Yeah. You remember the sad phrase when, which year it could be? They have not mentioned over there. Yeah. Cook 244. No, I don't know. I'd be guessing. But he took 9 wickets on 86. 9 for 86. That is the greatest record on MCG. Okay. ये जो प्लेयर्स हैं ये एमसीसी जो मेलबर्न क्रिकेट क्लब है उनमें से जिन्होंने इंटरनेशनल खेला है, जैसे कि ब्रेड हॉग यहाँ पर आप देख सकते हो, और भी इंटरनेशनल एंड्री पॉल, ग्रेम डोनाल्ड कौन, और विलियम जेन टेस्ट डेब्यू 2021। ये यहाँ के मेलबर्न क्रिकेट क्लब की कमेटी है, फ्रीड ओल्ड फील्ड यहाँ का प्रेसिडेंट हैं, बाकी जो लोग हैं उनके यहाँ पिक्चर्स हैं जो इसको चलाते हैं इस क्लब को। ये जो पिक्चर है यहाँ पर यादगार है, ये ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच हुई है, 1895 की पिक्चर है, आप देख सकते हो यहाँ पर फिफ्थ एंड डिसाइडिंग टेस्ट मैच 1895। यहाँ हम दूसरे वाले स्टैंड पर आ गए, यहाँ से आप एमसीजी का देख सकते हो व्यू खूबसूरत कितना है, और यहाँ पर ये ग्रास को प्लेन कर रहे हैं काट रहे हैं। ये दूसरे स्टैंड पर, अभी हम तीसरे पर ऊपर गए नहीं हैं, तो ये खूबसूरती है एमसीजी की आप देख सकते हो। अच्छा, यहाँ हम आ गए डाइनिंग रूम में, जो रेस्टोरेंट है मेंबर्स के लिए वो आप देख सकते हो कितना बड़ा है। मैं थोड़ा जूम करूँगा, ये अंदर है, ये रिफ्लेक्शन में पीछे है उसका सीट्स दिख रहे हैं, लेकिन ये अंदर है, और ये जो सीट्स हैं ये अवेलेबल हैं मेंबर्स के लिए यहाँ पर, जो यहाँ खाना खाएंगे उनके लिए, तो उनके लिए स्पेशल स्टैंड्स ये भी है। ये लॉन्ग रूम है, यहाँ पर लॉन्ग रूम का मतलब है यहाँ आपको बैठना है, यहाँ से आपको टाई सूट पहन के आना पड़ेगा तब आप एज ए मेंबर वहाँ बैठ सकते हो। तो यहाँ लॉन्ग रूम में जाने के लिए, मैच देखने के लिए आपको ये ड्रेस फॉलो करना है, लेडीज और जेंट्स के लिए कुछ ऐसा है।
और उसके सीड्स कुछ इस तरह से हैं। तो ये सबसे बेस्ट सीटिंग अरेंजमेंट है जब आप मैच देख रहे हो यहाँ पर। अगर आपको कभी टेलीविजन पर किसी को शीशे के अंदर देख रहे हो तो इसका मतलब ये सबसे बड़ा VIP है यहाँ पर। ये यहाँ पर 1881 4th जुलाई का जो स्टोन लेट किया है, द ओल्डेस्ट आप स्टैंड आप देख सकते हो। ये आप बैट्स आप देख सकते हो यहाँ पर, क्रिकेट बैट यूज्ड बाय डॉन ब्रैडमैन टू स्कोर 123-37 नॉट आउट फॉर ऑस्ट्रेलिया इन फिफ्थ टेस्ट 1929। दिस बैट, ये वाला जो बैट है डॉन ब्रैडमैन का है, और ये वाला जो बॉल है क्रिकेट बॉल यूज ड्यूरिंग ऑस्ट्रेलिया डिफीट टू पाकिस्तान इन फाइनल ऑफ 1980 वर्ल्ड कप सीरीज एट MCG। ये वाला जो क्रिकेट बॉल है ये यूज किया गया है वाइट। ये और एक छोटा सा डाइनिंग एरिया है यहाँ पर बाकी लोगों के लिए। आपने खुद देखें कितने डाइनिंग एरिया हैं, कितने रेस्टोरेंट्स हैं यहाँ पर मेंबर्स के लिए, कितना बड़ा कितना ह्यूज है ये। ये जो बैट है ये ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया थर्ड टेस्ट मेलबर्न 1977-78 ये बैट यूज किया गया, आप पढ़ भी सकते हो 1977-1988। ये मैं डाइनिंग रूम का और एक क्लिप दिखा रहा हूँ। ये जो VIPs हैं वो यहाँ मैच देखते हैं आराम से सोफे पर बैठ के। जो यहाँ सीनियर मेंबर्स हैं जैसे मिस्टर लीग हैं उनके लिए हमेशा एक्सेस है यहाँ पर, कहीं भी बैठ सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ से वो आराम से मैच देख सकते हो। देखो कितनी खूबसूरती है। अब आपको यहाँ से पता चलेगा कि पहला मैच कब हुआ यहाँ, 1838 में। अगर आप ऊपर देख सकते हो 1838 में यहाँ इस वाले क्लब का पहला मैच हुआ है। तो बाकी आगे चलता रहा यह कारवां और यहाँ रिकॉर्डेड बेस्ट एवरेजेस हैं उनके, यहाँ सारे नाम्स को इनग्रेव कर रखा हुआ है। अभी जा रहे हैं थर्ड वाले फोर्थ स्टैंड में ऊपर। आप देख सकते हो कितने लोग टूर कर रहे हैं यहाँ पर और कितनी हिस्ट्री है यह, कितना अच्छा चीज है देखने के लिए। यहाँ हम सबसे ऊपर वाले फ्लोर पर आ गए जो टॉप फ्लोर है जहाँ हम जा सकते हैं। वी कैन गो अप फ्रॉम हियर, वी कैन गो अप, यस। सो यहाँ से आपको दिखेगा कि MCG एक्चुअली में कैसा दिख रहा है। तो दीज आर द स्टैंड्स, ये जो स्टैंड्स हैं ये आप देख सकते हो, ये हाईएस्ट वन है, टॉप है। तो यहाँ से उसके बाद छत है, यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ से आपको MCG का सबसे अच्छा व्यू यहाँ से आपको मिलेगा। ये देखो कितना अच्छा घास है यहाँ पर, कितनी खूबसूरती है और कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर। वो देखो कैमरामैन फिटिंग कर रहा है वहाँ पर। ये ऊपर वाले जो लास्ट यहाँ सीटिंग है वहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ ये खूबसूरती इस चीज़ की। सो यहाँ से आप देख सकते हो कि मेलबर्न जो क्रिकेट ग्राउंड है ये कब कैसे स्टार्ट हुआ, सारी हिस्ट्री है यहाँ पर। और हर एक मेन जो इवेंट हुआ है कंस्ट्रक्शन और डिमोलिश वो कुछ इस तरह से है, पूरा रिकॉर्ड रखा है कब कब हुआ, कौन से साल में कैसे बना हुआ है, सब मेंबर्स का है। यहाँ से आप देख सकते हो ये थर्ड स्टैंड है, लेकिन यहाँ से मैं आपको व्यू दिखाऊंगा सिटी का। ये मेलबर्न की मेन सेंट्रल CBD है, ये वाला सिटी, यहाँ सारे होटल्स हैं। नीचे जो रास्ता जा रहा है ये जा रहा है सिटी की तरह, इजीली एक्सेस है यहाँ से। ये मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड की लाइब्रेरी है, MCC जो क्लब है उनकी पढ़ाई के लिए यहाँ किताबें हैं। आप खुद ही देख सकते हो कि कितनी खूबसूरती है, क्या क्या बनाया है इन्होंने। ये है डॉन ब्रैडमैन का जिसकी सबसे ज़्यादा एवरेज है, तो आप देख सकते हो उसका स्टैचू इन्होंने बना के रखा है यहाँ पर। अगर हम लाइब्रेरी के अंदर जाएंगे तो आप देख सकते हैं ये मैनुअल स्कोर बोर्ड है जो 1978-79 का है शायद, तो जिसमें पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को हराया था, और जो सरफराज नवाज़ है उसकी बॉलिंग का यहाँ रिकॉर्ड है, ये इन्होंने स्पेशली रखा है लाइब्रेरी में ये वाला स्कोर बोर्ड। तो इसमें मैनुअली आप देख सकते हो ऑस्ट्रेलिया लास्ट 7 फ्रॉम 6 बॉल्स,
Sarfaraz Nawaz bowled 52 balls and took his last 7 wickets for 1. आप देख सकते हो कि एक रन के लिए उसने 7 विकेट को यहाँ से ले लिए. देख सरफराज नवाज का हर जगह यहाँ पर पोस्टर है. मैंने हम पैदा ही नहीं हुए थे जब ये खेल रहे थे, तो आप देख सकते हो कि कितनी खूबसूरती है और रिकॉर्ड्स को कैसे मेंटेन किया जाता है. लाइब्रेरी देखो आपको, यहाँ इंसान दिल खुश हो जाता है. ऐसी लाइब्रेरी तो बड़े कॉलेज में नहीं होगी, बड़ी वाली यूनिवर्सिटी में नहीं होगी. पूरे रिकॉर्ड्स हैं जब से 1938 से, जब से MCG बना है. ये मेंबर्स के लिए, प्लेयर्स के लिए, यहाँ सब प्लेयर्स की बायोग्राफीज़ हैं और जो जिस फील्ड में वो है. लुक देखो सिटी का, लुक देखो लाइब्रेरी का. ये हम 4th फ्लोर पर हैं, आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हो. जैसे मिचेल जॉनसन की यहाँ बुक है और बहुत सारे क्रिकेट्स के, स्पोर्ट्स के बारे में अगर आप शौक. अच्छा यहाँ देखो आप, इमरान खान का नंबर यहाँ नंबर 1 ऑलराउंडर में है, पहला उसी का पिक्चर लगा है. और कितनी खूबसूरती हैं, कितना टैलेंटेड बंदा था वो अपने ज़माने का. और उसके बाद बहुत सारे ब्रैडमैन हैं जो ऑस्ट्रेलियन के और खिलाड़ी हैं. यहाँ मैंने सुनील गावस्कर का भी देखा है, और सचिन और ब्रैडमैन का यहाँ बहुत ही फेमस पिक्चर है. सचिन बहुत यंग थे उस समय, तो आप देख सकते हो कितनी खूबसूरती है यहाँ पर. सब का रिकॉर्ड है, सुनील गावस्कर देखो, और इंडियन जो ये है बैगी भी है यहाँ पर कैप, तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हो कितना रिकॉर्ड. यहाँ से ये लास्ट वाला स्टेज है, आप देख सकते हो यहाँ से ग्राउंड कितना डिफरेंट दिख रहा है. और ये बार है यहाँ पर, यहाँ ज्यादा रेस्टोरेंट्स हैं, ज्यादा बार और रेस्टोरेंट्स हैं यहाँ पर. ये ऊपर जहाँ लाइब्रेरी है उसके जो आगे वाला फ्रंट एरिया है, वहां से मैं आपको MCG की ये वीडियो दिखा रहा हूँ, ये खूबसूरती दिखा रहा हूँ. यहाँ पर ऊपर देखो, यहाँ टेलीविजन लगा हुआ है और यहाँ लोग आराम से देखते हैं. ये जो एरिया है ये मीडिया एरिया है, यहाँ पर सारे कमेंटेटर्स, टेलीविजन स्टाफ, जो भी क्रू है वो यहाँ पर. आप देख सकते हो कि ये एरिया है यहाँ पर. अच्छा वो जो एरिया है उस वाले साइड से अगर बॉलिंग करेंगे तो शेन वॉर्न स्टैंड है, और इस वाले स्टैंड से जो है ये मेंबर्स एंड है, मेलबर्न क्रिकेट क्लब मेंबर्स एंड है, और वो वहाँ से शेन वॉर्न स्टैंड की तरफ से बॉलिंग करेंगे. तो ये मिड ऑफ बहुत अच्छा ग्राउंड है, बहुत ही अच्छी इसकी जो लेवल है वो बहुत ही अलग है. जैसे कि आप, मैंने आपको बताया कि ये जो पिच है, जब ये दूसरे गेम खेलते हैं तो ये मशीन के जरिए पूरा जो स्क्वायर में दिखा है वो हटाया जाता है, ताकि उसको सेफ कहीं लेके जाते हैं, सेफ रखा जाता है. फिर जब क्रिकेट होता है तो फिर इस पिच को यहाँ लेके आते हैं. यहाँ मैं नीचे वाले फ्लोर पर आ गया, जो 1st फ्लोर है. यहाँ लिखा है ग्लेन मैक्सवेल, आप देख सकते हो नेक्स्ट गेम कब है. और ये ऑस्ट्रेलियन स्पोर्ट्स म्यूजियम है, दुनिया का सबसे बेस्ट म्यूजियम जो है वो यहीं पर है. ये मैंने इसे पाल यहाँ देखा है, ये मैं दूसरी बार आया थी, तीसरी बार यहाँ आया हूँ, लेकिन इसके लिए बहुत ही टाइम निकालना पड़ेगा क्योंकि पूरा दिन लगेगा जो यहाँ पर है. और मैं आपको एक ही सेइंग, जो कहावत है एक बंदे ने कही है, जो ऐश बार्टी था टेनिस का, आप इसको एक अच्छी तरह से पढ़ो, कितना खूबसूरत है. और दूसरी तरफ से देखो मैच चल रहा है, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस पाकिस्तान, कहाँ पर, सिडनी में, वो लाइव है यहाँ पर, देखो. बास्केटबॉल, बेसबॉल, क्रिकेट, बाकी स्पोर्ट्स है, उसका सब यूनिफॉर्म है यहाँ पर, आप देख सकते हो. मेलबर्न क्रिकेट क्लब है, बाकी जो क्लब्स हैं उनकी यूनिफॉर्म है यहाँ पर. यहाँ आप देखोगे कि सोविनियर से ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट के, ऑजी क्रिकेट, वाइड बॉल क्रिकेट, कुक का बुरा, ये ऑस्ट्रेलियन लोकल ब्रांड है यहाँ का. अच्छा मैं यहाँ MCG के शॉप से निकल गया, थोड़ा सोविनियर्स लाने थे वो लेके आ गए. आप देख सकते हो पीछे कितना रश है और लोग, बहुत सारे टूर्स हैं, बहुत बिजी रहता है. लेकिन मैं मिस्टर लीग का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ, इसने मुझे यहाँ बहुत ही आराम से टूर करवाया और मैंने थोड़ा सा सोविनियर्स यहाँ से लिया है. चलो हम बाहर चलते हैं.
सो आप पीछे देख सकते हो कि ये एंट्री एग्जिट है यहाँ पर, और ये जो पूरा एरिया है, ये जो एरिया है ये दिख रहा है आपको, ये सारा स्पोर्ट्स एरिना है यहाँ पर, जहाँ सब फार्मूला वन, टेनिस, जहाँ बाकी चीज़ें होती हैं। तो ये जो है ये मेन बिल्डिंग है MCG की। तो यहाँ से हम निकलेंगे, आप देखोगे यहाँ पर, और ये मैजिशियन था, आपको पता है कितना अच्छा स्पिनर था ये, शेन वॉन, नेम द विजडन 5 ग्रेटेस्ट क्रिकेटर्स ऑफ 20th century। ये बिल्कुल जो मेलबर्न क्रिकेट क्लब की एंट्री है उसके सामने इसका स्टेचू बहुत ही बड़ा बना रखा है। ये ऑस्ट्रेलियन फुटबॉल जो है उसके यहाँ उनके जो फेमस फुटबॉलर्स हैं उनके स्टेचू हैं यहाँ MCG के सामने, आप देख सकते हो कितनी खूबसूरती से बनाया गया है, द गिफ्ट ऑफ पीपल ऑफ विक्टोरिया फ्रॉम द कम्युनिटीज। हम और एक खूबसूरत चीज देखेंगे, डेनिस लिली विद मैनेसिंग स्पीड एंड बाउंस। डेनिस लिली का एक बहुत ही खूबसूरत स्टेचू यहाँ पर है, इन्होंने जो गेट नंबर तकरीबन 3 के सामने इन्होंने बना रखा है यहाँ MCG में, मैं आपको दिखा रहा हूँ इनका रिकॉर्ड जो फेमस है वो यहाँ पर। डेनिस लिली, थैंक यू वेरी मच मिस लीग एंड फॉर गिविंग अ ग्रेट टूर ऑफ द MCG। इट्स अ हिस्ट्री, इट्स अ लव, एंड थैंक यू वेरी मच। आई विल कीप इट फॉर ऑल एंड आई विल शेयर इट माय फ्रेंड्स इन इंडिया, कश्मीर एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड माय फ्रेंड्स, एंड थैंक यू फॉर योर हेल्प एंड विल कीप कमिंग। थैंक यू वेरी मच। सो ये था MCG का टूर, और मैंने बहुत कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें रिकॉर्ड करूँ, और ये हाँ डेनिस लिली का जो स्टेज हो उसके सामने मैं इसका एंड करूंगा वीडियो को। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा, बहुत ही अच्छी एक्सपीरियंस है, हिस्ट्री है, और एक बहुत ही बड़ी मेमोरी है। अगर कोई यहाँ भी आएगा तो ज़रूर यहाँ के म्यूज़ियम में चले जाना, यहाँ के यू नो ग्राउंड तक चले जाना, कि ये ज़िंदगी में एक बार यह आने का मौका मिलता है, और ख़ासकर जो बड़े क्रिकेट मैच हैं वो यहाँ होते हैं, ऑस्ट्रेलियन फुटबॉल होते हैं। तो यहाँ से मैं आपका अब यहाँ से एंड करता हूँ इसको। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।